बेटा तुम लोगों का अंदाजा कैसा चल रहा है? हाँ अच्छा चल रहा है, लेकिन खाला का भी मैं सोचती हूँ कि इंसान अपनी जिंदगी को छोड़ के इधर उधर नजर दौड़ाए तो पता चलता है कि लोग कितने मायूस हैं, कितने परेशान हैं। आप जा रहे हैं मेरे साथ शहर की कच्ची आबादी। हाँ बेटा सही है।